आपका हमारे चैनल में स्वागत है। आज हम बना रहे हैं समोसे। इसके लिए हमने ये मैदा लिए, एक बाउल मैदा लिए, इसको इसमें डाल देंगे। अब इसमें अजवाइन डालेंगे, ये अजवाइन डाल दिए। नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। इसको मिक्स कर देंगे। इसके लिए अब अपन तेल डाला है, ये तेल का मोरन दिया है। तेल से ही ये सॉफ्ट और सही बनते हैं, मैदा सिक जाती है। ये मिक्स हो चुका है। अब कम मात्रा में इसमें पानी डालेंगे। मैदा टाइट लगनी चाहिए इसके लिए। इसको इस प्रकार देखिए, मैदा लग के ये अभी तैयार हो जाती है। इस प्रकार लगनी चाहिए। देखो हाथ के ये लग नहीं रही है, इससे ये पता चलता है। ये इस प्रकार ये इसको अब अपन 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे, इससे मैदा सेट हो जाए। ये इस प्रकार करके ये मसाला बनाने के लिए अपन ने 5 आलू लिए हैं, 4 भी ले सकते थे। ये पुदीना है, ये मटर है, ये काला नमक है, अमचूर है, लौंग और काली मिर्च है, सौंफ है, नमक है, मिर्ची है, साबुत धनिया है और ये ड्राई फ्रूट्स है, किशमिश है। अब आप देखिए किस प्रकार से अपन बनाएंगे। एक कढ़ाई रख दी है गैस पे। ये बहुत कम मात्रा में ऑयल डालेंगे। ये गरम होने देंगे इसको। जितने ये मसाला तैयार कर लेते हैं। इसमें राई का छौंकन देंगे, ये जीरे का, मटर। गैस बंद कर दिए, गरम तेल में फ्राई हो रहा है। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, लाल मिर्ची डालेंगे, इसमें खटाई का बहुत महत्व होता है। ये 1 स्पून ये डालेंगे अमचूर। अब इसमें ये लौंग और काली मिर्ची को अपन ने कूट लिया, ये डाल देंगे। ये मसाला तैयार हो चुका है। इसमें हल्का सा स्वाद अनुसार काला नमक डालेंगे। ये आलू इसमें डाल देंगे। अब इसमें ये साबुत धनिया और सौंफ है, इसको अपन ने ऐसे कर दिए, 2 पीस हो गए, कूट लिया है इसको।
ये रेडी है। इसमें ऊपर से ये कटिंग किया हुआ ये इस प्रकार पुदीना बुरकाएंगे और ये किशमिश रेडी है। अब ये मैदा सेट हो चुकी है इस प्रकार। अब इसको और कर लेंगे, इसमें लोच आ जाए। अब इसका हाफ लेंगे। अब इसकी अपन ये देखिए मैदा कितनी शानदार लगी है। ये इस साइज के बनाएंगे। इसको अपन दूसरी प्लेट में सेट कर देंगे। अब इसको इस प्रकार ये बनके रेडी हो गया, बेल लिया है। इसको अपन हाफ हाफ वैसे काटेंगे। इसको ये जिस तरफ से कटिंग की है इसको अपन बराबर करके इसको ऐसे करके देखिए, आवश्यकता हो तो पानी लगाओ, नहीं तो ना। ये देखिए अपना रेडी है। इस प्रकार लेंगे। ये मसाले का कलर देखिए शानदार है। इस प्रकार अपन भरेंगे। अब ये देखिए नीचे से हो गया है। इसको ये ऊपर से शेप दे दी है। ये रेडी हो चुका है समोसा। अब ये सेकंड देखिए, एक बार फिर इसको ये इस प्रकार इसको यहाँ से ये पैक करेंगे। बिना पानी के ही पैक कर लिया है। इसमें ये आराम से अच्छी तरह भरिए मसाला। इसको ये इसको ऐसे करके ये इधर से ये तिकोना ये शानदार रेडी है। ये तेल गरम है अपने, ये है बारीक आंच में सेकेंगे इसको, जिससे मैदा कच्ची नहीं रहे। देखिए इनकी सिकाई लाल कितनी सुंदर हो चुकी है। तेल को आराम से खूब झाड़ दिया है। ये देखिए गरम गरम समोसे रेडी है। इनकी सिकाई देखिए शानदार है। ये आप चटनी से सर्व कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो आगे शेयर कीजिए, समोसों का लुत्फ़ उठाइए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।